सऊदी और दुबई के अंदर तेज तूफान के साथ साथ एक ऐसी खतरनाक चीख सुनाई दी, जिसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों का कहना है कि सऊदी और दुबई के ऊपर अल्लाह का अजाब आना शुरू हो चुका है। यार ये तो हम सब जानते हैं कि पिछले एक हफ्ते से अरब के कई देशों में भयंकर बारिश और तूफान ने तहलका मचा रखा है। और दुबई के बारे में तो ये कहा जा रहा है कि वहां पर 2 सालों में जितनी बारिश होती है वो सिर्फ 2 दिन में हो गई। और ऐसा लग भी रहा है क्योंकि इस टाइम दुबई के एयरपोर्ट्स, मॉल, सड़कें सब पानी से लबालब भरे चल रहे हैं। इसके अलावा कुछ वीडियोस में ये भी कहा जा रहा है कि जब सऊदी और दुबई में तेज तूफान आया तो एक खौफनाक आवाज भी सुनाई दी। लेकिन मेरे दोस्तों ऐसी कोई भी आवाज सुनाई नहीं दी थी, बल्कि ये आवाज अलग से डाली गई है जो हॉलीवुड मूवीज के लिए तैयार की जाती है।